आपने दुनिया में कई सारे ट्रक देखे होंगे, लेकिन आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा ट्रक कौन सा है? तो मैं आपको बताता हूँ। दुनिया का सबसे बड़ा ट्रक बेला 7571 है और वो बेलारूस की कंपनी बेलाज ने बनाया था और ये एक माइनिंग ट्रक है। इस ट्रक का वजन 810 टन था और वो 500 टन का वजन आसानी से उठा लेता है। और ये था दुनिया का सबसे बड़ा ट्रक। ये जानकारी आपको कैसी लगी? ऐसी जानकारी हमारे चैनल पर आपको मिलती रहेगी, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना मत।